अस्सलाम वालेकुम अनमोल चैनल में वेलकम। खुश आमदीद व्यूवर्स। मैंने आपको एक बात बता रही थी, आजकल सर्दियां हैं और खांसी का हर किसी को मसला हो जाता है। और इस वजह से खांसी के टोटके के लिए एक छोटी सी रेमेडी लेके आई हूँ आपके लिए। और बिल्कुल बिल्कुल आसान है और इंशाल्लाह जो भी पिएगा और फट से खांसी ख़त्म हो जाएगी। ये देखें, इसके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है, आपके किचन में ये चीज़ें मौजूद हैं। ये देखें, सिर्फ छोटा सा हमने अदरक का पीस लेना है और ये चंद दाने सौंफ के लेने हैं। ये बादियान का फूल है, उसकी एक पत्ती लेनी है। ये एक लौंग लेना है और एक दालचीनी। ये सब चीज़ें सिर्फ 2 कप पानी डालेंगे और जिसमें 1 कप रह जाएगा। ये देखें, ऑन करते हैं। ये 1 कप, ये 2 कप, 2 कप पानी डालेंगे हम। 2 कप पानी डाल के और ये सब चीज़ें इसमें ऐड कर देंगे। सब चीज़ें, सौंफ, अदरक, हर चीज़। और ये आप बनाएंगे इंशाल्लाह तो पता चलेगा कि खांसी एक दिन में ही ख़त्म हो जाएगी आपकी। ये देखिए, ये देखिए, ये अब जब इसको 1 कप रह जाएगा, आप इसको कप में डालें, स्टेनर करें, इसको स्टेनर में इसको रख के इसको छान लें। छान के फिर आपने 1 टेबल स्पून शहद डालना है। शहद डाल के इसको गरम गरम पिए और फिर मुझे बताइएगा कि ये आपको रेमेडी कैसी लगी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। किसी को खांसी हो, इसको चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और मुझे कमेंट में बताइएगा कि इस रेमेडी ने आपको कितना फ़ायदा दिया। चलें ठीक है, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।